अभी सुन रहे हो चावला न्यूज नेटवर्क टोरंटो CNN टोरंटो। बहुत बहुत निघा स्वागत है जी, सत श्री अकाल मिंटू जी, की हाल चाल जी? जी जी सत श्री अकाल जी। हाँ जी, और की हाल है इंडिया दा, की मौसम की है पंजाब दा? नहीं नहीं वधिया जी, हाल भी वधिया ने, मौसम भी वधिया है, सब कुछ वधिया जी, खैर सला सुख शांत चढ़दी कला जी, वेरी गुड, चढ़दी कला तो सारे रहन, बस यही असीं अरदास करदे रब अगे। प्रोग्राम नूं अगे चलावांगे जी। दिग्विजय सिंह ने सर्जिकल स्ट्राइक ते चुके ने बहुत सारे सवाल, और सर्जिकल स्ट्राइक नूं जिथे कि काफ़ी टाइम हो गया, लेकिन सवालात दा सिलसिला विचकार इशू बन के आंदा रहिंदा है, की कह रहे हैं दिग्विजय सिंह जी? देखो जिहड़े हैगे ने दिग्विजय जी, इन्हां दे तुहानूं पता ही है कि भरा बहुत लंबा समा RSS दे विच रहा, खुद लक्ष्मण सिंह वापस आ गया बाद दे विच, पर इह कांग्रेस दे विच ही ने, लंबे समय तो कांग्रेस दे विच ही आ। हुण भारत जोड़ो यात्रा जिहड़ी है वह बिलकुल एंड ते आ, फिनिशिंग पॉइंट ते आ जी। ਇਹ ਹੁਣ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਬਿਆਨ ਸਰਜੀਕਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਤੇ। ਸਰਜੀਕਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਹਿਸਾਂ ਛਿੜੀਆਂ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀਗਾ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਜੇ ਤਾਂ ਮੈਚਿਓਰ ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਹੋਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਬਹਿਸ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਾਰਥਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਇੱਥੇ ਕੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਅੰਧ ਰਾਸ਼ਟਰਵਾਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਤੇ ਕੁਹਾੜਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਹੁਣ ਫਿਰ ਉਹੀ ਇਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਡਰਾਗ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਰਜੀਕਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੱਤਾ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਕਿ ਪੁਲਵਾਮਾ ਜਿਹੜਾ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਆਰਮੀ ਮੈਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਡ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਾਈ ਏਅਰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਇਹ ਦਿਗਵਿਜੇ ਨੇ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਵੀ ਬਿਆਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੇਸ਼ਵ ਪ੍ਰਸਾਦ ਮੌਰੀਆ ਦਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਬਿਆਨ, ਕੁਛ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਨਾਤਨ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਜਿਵੇਂ ਰਾਮਚਰਿਤ ਮਾਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਤੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਫੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਿਆਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਨਾ ਸਿਰਫ ਧਾਰਮਿਕ ਬਹਿਸ ਨੂੰ ਛੇੜ ਕੇ ਬੈਠੇ, ਬਲਕਿ ਹੁਣ ਇੱਧਰ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਮਿਲਟਰੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਤੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿਸ ਬਹੁਤ ਛਿੜੀ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਬਹਿਸ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮੇਟ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਹੁਣ ਹੀ ਨਾਂ ਲਏਗਾ ਸਰਜੀਕਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਹੁਣ ਹੀ ਨਾਂ ਲਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਸਾਨੂੰ ਹੀ ਹੋਇਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਹਰੇਕ ਗਤੀਵਿਧੀ ਤੇ ਕਈ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਮੰਨਣਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਭਾਰਤ ਜੋੜੋ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਛਵੀ ਖੱਟ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਨਿਖਾਰ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਿਆਨ ਆ ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੁਣ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਵੱਖ ਕਰ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ, ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਜੈਰਾਮ ਰਮੇਸ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਨਿੱਜੀ ਬਿਆਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਰੌਲਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਪਾਰਟੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਨੇਤਾ ਦੀ ਛਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਡੈਂਟ ਖਾਂਦੀ ਖਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਦਿਗਵਿਜੇ ਦੇ ਬਿਆਨ ਤੇ ਹੁਣ ਕਾਫੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਪਲਟਵਾਰ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਸਰਜੀਕਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੁਣ ਸਾਲ ਖੰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਸਮਾਂ ਇਹਦੇ ਚ ਬੜਾ ਸੋਚ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਕਿਉਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਧਰੋਂ ਇਉਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਜਾਂ RSS ਵੀ ਥੋੜੀ ਡੋਲੀ ਜੀ ਪਈ ਆ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਭਾਗਵਤ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਆਪਣਾ ਪੀਕ ਹਾਸਲ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਦੋ ਵੱਧ ਵੋਟ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਨੀ ਲੱਗਦਾ ਇੰਡੀਆ ਚ ਪੈਗੀ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਦਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਦਲ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਪਏਗਾ, ਬਾਕੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਸਮਾਨ ਦੀ ਆਪ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ। ਚਲਣ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਤੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਨ ਨੇ ਮੁੰਬਈ ਵਿੱਚੋਂ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਮੰਗੀ ਹੈਗੀ, ਔਰ ਹੁਣ ਕੀ ਲੋੜ ਪੈ ਗਈ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੀ ਤਾਂ ਹਰੇਕ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਹਰੇਕ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਹਰੋਂ ਪੈਸਾ ਆਏਗਾ, ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਆਏਗੀ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਿਕਲੇਗਾ, ਟੈਕਸ ਵਧੇਗਾ। ਤਾਂ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਹੈ,
जी दुनिया के कंपीटिशन बहुत ज्यादा है इन्वेस्टमेंट को लेकर कि इंटरनेशनली इन्वेस्टमेंट जी है वो खिंची जाए। पर तो मैं खैर लगता है ये मिंटू गैर जी ने ऐड करना चाहूंगी कि हेल्थी इन्वेस्टमेंट जिवें तुसीं कह रहे हो कि सारे हर किते दे विच इन्वेस्टमेंट की लोड़ हैगी, एक छोटी जी फैमिली नूं भी लै लो तां असीं इन्वेस्टमेंट करदे हां तां उस तों बाद अग्गे वधदे हां, सो इट्स एक्चुअली नीड ऑफ द सोसाइटी टू ग्रो जी फर्दर। जी बिल्कुल जी बिल्कुल हां जी बिल्कुल इन्वेस्टमेंट जरूरी है। जी तो यही है कि ये गए ने हुण मुंबई दे विच कुछ इन्होंने उत्थे मुलाकातां कीतियां। ये कहिंदे आ कि टोमैटो कैचअप यूनिट दी संभावना तलाशेगी हिंदुस्तान यूनिलीवर, उन्होंने अच्छा इन्वेस्टमेंट वास्ते तैयारी खींची है। फिर महिंद्रा गोदरेज जिंदल स्टील समेत कई वड्डियां कंपनियां दे नाल इन्होंने उत्थे गलबात की है। देखो ये यत्न अगे भी करके आए ने, साउथ दे विच गए सन, उत्थे भी कुछ मिले, मुलाकातां कीतियां, कुछ सद्दे दिते, फिर बाद दे विच हुण इत्थे मुंबई दे विच आ गए आ। पर जी बेसिकली की है कि तुहानूं इन्वेस्टमेंट वास्ते एक तो ये है ना कि हुण पंजाब जिहड़ा आ वो थोड़ा समुंदर तो बहुत दूर है, सानू मार यह पैंदी है। दूजी गल यह है कि सानू इन्वायरमेंट भी तो वह जो बनाना पवेगा ना, जी साडा धरना तो साडे मतलब कि कितने ना कितने धरना लगा हुंदा, जदों जी करदा रोड जाम, जदों जी करदा चक के ते सारा कुछ जी बंद। जी बिल्कुल ये चीजां जिहड़ियां ने कि तुहानूं इक ते है कि इन्हां दे नाल नाल तुहानूं खेती आधारित इंडस्ट्री भी लियाउणी बिल्कुल पवेगी। जी, कन्वीनियंट लॉजिस्टिक्स नहीं खेती होएगा तो लोग इन्वेस्टमेंट दा हाँ सोचेंगे नहीं। बिल्कुल खेती आधारित इन्वेस्टमेंट लियाओ, और उहदे च जिहड़े स्टेक होल्डर ने जिवें यूनियन वगैरह ने, किसान जी जथेबंदियां जां ट्रांसपोर्टेशन वालियां जथेबंदियां, इन्हां नूं सारिआं नूं विच रख के कि भई ये जरूरत है, तुसीं बहुता समां सरवाइव नहीं कर सकोगे, हुण बस गया कम तुहाडा कि जे असीं बाहरों पैसा नहीं लियावांगे वी किसान आंदे असीं नहीं बाहरों बढ़न देना, तां जां दूसरे कहन के असीं नहीं बढ़न देना, तीसरे कहन असीं नहीं बढ़न देना कि ये कहानी खराब हो जाएगी तुहाडी, तो तुहानूं इन दी एंड तां कुछ ना कुछ करना पवेगा जी जे अगे वधना है। तां हुण उहदे वास्ते माहौल जिहड़ा बनाउणा उह इहनां दा काम है मेन। जी दूजी गल इह आ कि आ देखो हुण कुछ हाईवे बन रहे ने, उहदे च वी दिक्कत की है अंजू जी। जी आ वेखो हुण मेरे ख्याल दे नाल कल वी आ गया कि इत्थे गैर पंजाबियां नूं जमीन नहीं खरीदन देनी, असीं वो मंग कर रहे ने कि बिल लियाओ, चलो वो भी छड्ड दिओ। हुण समस्या की है कि साडे इत्थे जिहड़ा भी प्रोजेक्ट लगदा है, जी आ हिसाब ला लो गैस पाइपलाइन लंघनी है साडे इत्थे तलवंडी साबो दा विरोध हो गया, जी जबकि आपां पूरी दुनिया च देखते हैं कि गैस पाइपलाइन जिहड़ी उह गुजरदी है। अच्छा इस तों इलावा जे तुसीं देखोगे ते सारे इंडिया च वड्डे वड्डे जिहड़े सड़की प्रोजेक्ट बने तुरे आउंदे, पर इत्थे आके जमीन दा रौला पै जांदा जी है जी कोहर का। क्यों? क्योंकि जमीन जिहड़ी उपजाऊ बहुत है। भी इह चीजां ते हल जदों तक तुसीं नहीं लभोगे, क्योंकि तुहाडे कोल जमीन उपजाऊ है, जमीन थोड़ी है, इन्वेस्टर्स ने आके जमीन तुहाडी जिहड़ी है वो सुंगनी थोड़ी है, उहने यूज करनी है, उहदे वास्ते लेबर चाहीदी है, इलैक्ट्रिसिटी उहनूं सस्ती चाहीदी है, बहुत कुछ चीजां चाहीदियां है। और नाल मैं जिवें कहा कि जिवें तुसीं लॉजिस्टिक शब्द वरतिया है कि उहदे वास्ते भी जिहड़ा सड़की प्रबंध उहनां नूं बिल्कुल बेहतर जी बिल्कुल चाहीदा, रेल प्रबंध बेहतर चाहीदा है। उस इत्थे तां आपणे तुसीं देखिया ना किन्ने महीने तां रेलां जाम रहियां सी पंजाब च, बिल्कुल बिल्कुल तो काफी ठप हो ये जाता है जी, चीजां ने कि लोकां दी तुहानूं फ्लाइट्स हाँ जी मिस हो बिल्कुल जांदियां ने। तुहानूं पहला जी माहौल बनाउणा पवेगा जिन्ने भी स्टेक होल्डर ने। मेरा ये नहीं कहना कि भाई सारिआं नूं डांगा मारो, ये करो वो करो, नहीं, सारिआं नूं आपणे नाल बिठाओ, उहनां नूं समझाओ कि भाई ठीक है साडे अपने जिहड़े मिसाइल ने, साडे अपने जिहड़े मसले ने, वो असीं अपने पद्धर ते सुलझाइए, अपने जी पद्धर ते हल करिए, पर ये चीजां जरूरी ने जे बचना अज दे दौर च। ते कुछ लोग ते कहिंदे आ असीं की लैणा है इंडस्ट्री तों, उन्हां दा इह जवाब हुंदा है। तो कोई गल नहीं, तुसीं की लैणा, फिर योगी लई जांदा इंडस्ट्री खिंच खिंच के, वो तां लई जांदे आ। उन्हां दी साडी इन्वेस्टमेंट हुंदी है साल दी 20,000 40,000 करोड़, उन्हां दी पहुंच गई है लखां च, टीचे उन्हां दे तां मैनूं लगदा कई कई लख करोड़ दे टीचे रखे हुए उन्होंने, जी जी स्टेटां वड्डियां, लैंड वाधू उन्हां दे कोल, कहिंदे आ जाओ, उह तां अपने पंजाबियां नूं कहिंदे आ जाओ इत्थे, आ जाओ सरदार जी नजारे लवो। तो यही है कि इंडस्ट्री तुहानूं उह वी नाल चलाउणी पवेगी, नाल खेती आधारित इंडस्ट्री उह वी चलाउणी पवेगी, सारा कुछ चलाउणा पवेगा। तां खेती तां हैगी हैगी साडे कोल। जी जी वेरी गुड वेरी गुड। अगले सवाल की तरफ चलते हैं मिंटू जी, कि पंजाब च रेत दा राह साफ होया है, की कहना चाहोगे?
हाँ जी देखो ये दे पाबंदियां लगिया हुई सन कुछ कोर्ट बनियों तो हूँ की है कि इन्होंने जेडे कुछ टेंडर सीगे हाई कोर्ट दे विच जाके दस्या कि जेडे टेंडर बिना सर्वे रिपोर्ट जारी करके इन्हों दे खिलाफ जो कार्रवाई वो कर दी गई है तो हूँ इन्हों टेंडर ते रोक ला दी गई है जो बिना जिला सर्वे रिपोर्ट तो जारी किए गए सीगे जी तो ये टेंडर जेडे वापस लै लै फिर इस तों इलावा इन्होंने कह दिता कि सरहद दे नाल जिहड़ी असी खुदाई करनी आ माइनिंग करनी है ओहदे ते बैन उस तरह लगा रहेगा तुहाडा सानू यह है कि भी जरूरत है साडी डिमांड दे हिसाब दे नाल रेत जिहड़ी चाहीदी आ ते ओ खटण वास्ते पुटण वास्ते सानू इजाजत दिओ तां अखीर दे विच ये हुण मंजूरी मिल गई आ स्टेट एनवायरमेंट इंपैक्ट असैसमेंट अथॉरिटी ने ये जिहड़े जिला सर्वे रिपोर्ट की मंजूरी मिल गई है हूँ जिहड़ियां मतलब कि हैगियां ने साइट्स जिन्हां नूं आपां कहिंदे आ कि जिहड़ियां प्रमाणित साइट्स ने जिहड़ियां कानूनी तौर पर जायज ने तो वह साइटा चल पैनगियां तो जिहदे नाल रेट रेत के जिहड़े सीगे समान नूं छोह रहे सीगे वह थले आ जाणगे थोड़ा लोकां नूं सुख दा साह आएगा क्योंकि यह भी एक पंगा है ना रेत महंगी हो गई सीमेंट महंगा हो गया इट्टां ज्यादा महंगियां हो गई ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸਾਰੀ ਸੈਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦਾ ਉਸਾਰੀ ਸੈਕਟਰ ਜਦ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮਿਸਤਰੀ ਲੇਬਰ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦੇ ਜੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਾਸਟ ਵੀ ਵਧ ਗਈ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਂਜੀ ਕੋਠੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਕੋਠੀ 2 ਮਹੀਨੇ 4 ਮਹੀਨੇ ਠਹਿਰ ਕੇ ਵੀ ਪਾ ਲਏਗਾ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਰੇਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ 4 ਮਹੀਨੇ ਠਹਿਰ ਕੇ ਪਾ ਲਏਗਾ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਰੋਟੀ ਰੇਤ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦੀ ਉਹ 4 ਮਹੀਨੇ ਕੀ ਖਾਏਗਾ ਇਹ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਰੇਤ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰੇਤ ਹੈ ਮਜ਼ਦੂਰ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਰੇਤ ਨਹੀਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਉਹ ਰੇਤ ਵੀ ਇੱਕ ਖੇਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚੋਂ ਰੋਟੀ ਉਗਦੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਰੋਜ਼ ਰੋਟੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਈ ਐਗਰੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਮਿੰਟੂ ਜੀ ਅਗਲੇ ਸਵਾਲ ਤੇ ਚਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਸਿੰਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰੂਪ ਵਾਪਸ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਇਹ ਵੀ ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ हाँ जी देखो ये जिहड़े सिंधी परिवार ने दरअसल ये राजस्थान दे विच सिंधी परिवार ने अगे एक कंट्रोवर्सी आपां देखी सी एमपी दे विचों इंदौर दे विचों जी तां इंदौर दा जिक्र आया अज भारत न्यूजीलैंड दा मैच भी मिला दा इंदौर दे विच ही है तां खैर उस कंट्रोवर्सी दे विच सब तो वड्डा रोल ये सीगा कि कोई इत्थों जथेबंदी गई पंजाब दे विचों जिन्हां ने जाके एतराज जताया उन्होंने ਪਰੇ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿੰਧੀ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਬਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਸਿੰਧੀ ਫੈਮਲੀਆਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਸਿੱਖ ਬਹੁਤ ਖੜੇ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੇਚਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਤੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਤੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਨੇਚਾਵਾਨ ਨੇ ਤਾਂ ਬਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਅਸਰ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦਾ ਕਿ ਅਜਮੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ 16 ਦੇ ਕਰੀਬ ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵਿਵਾਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇੱਥੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਤਕਰਾਰ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੋ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲਓ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੌਂਪ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਹਿਮਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਈ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਪਰ ਉਹ ਡਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਤੇ ਤਕਰਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਘਟਨਾ ਦੂਸਰੀ ਥਾਂ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਅਸਰ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦੇਖੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਸਿੰਧੀ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜੇ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਕਿ ਮੰਦਰਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਗਵਾਨ ਝੂਲੇ ਲਾਲ ਤੇ ਹੋਰ ਸੰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਵੀ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਡਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਕਹੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਰੋਬਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਰੂਪ ਰੱਖੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮੂਰਤੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਰੱਖੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫਿਰ ਥੋੜਾ ਵਿਚਾਰ ਅਗਲਾ ਕਰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮੋਦੀ ਤੇ ਬਣੀ ਹੈ ਹੁਣ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ੀ ਦੀ ਜਾਂਚ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਇਸ ਖਬਰ ਤੇ ਜੀ ਜੀ ਹਾਂ ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਐਸਜੀਪੀਸੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤੇ ਕੋਈ ਜਥੇਬੰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੌਰੀ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਧਿਕਾਰਤ ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਵਾਪਸ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਤਨ ਵੀ ਸਨ ਕਈ
तो ये है कि ये कौन ने की हिसाब किताब है, ये भी थोड़ा देखना चाहिए है अपने पद्धर से। जिस तरह जाके एक दूजे के शहर च इदा किया जाएगा वो भी ठीक नहीं है माहौल के लिहाज न। खैर हाँ जी, हाँ जी जी, तुम जी गल अगला सवाल कर रहे थे चलते हैं कि मोदी गल जी देते ते मोदी जी ते हुन बड़ी दस्तावेज दी जांच दी मंग की खबर कहना चाहोगे इस देते। हाँ जी, ये उही है बीबीसी वाली कंट्रोवर्सी। जी बीबीसी ने एक इन्हां ते बनाई सी डॉक्यूमेंट्री, तो जी वो डॉक्यूमेंट्री इन्हां ते तां नहीं, ये नहीं हैगा कि छोटे हुंदे ने मगरमच्छ फड़ लिया सी चाह बेची सी, ऐसा नहीं है। इन्हां ने बनाई है भी गुजरात दे विच जो होया सीगा तां ओहदे विच ये सारा कुछ जिहड़ा सीगा प्रशासकी तौर ते जिम्मेवार शख्स है क्योंकि मुख्यमंत्री सीगा। ते बीबीसी दे नाल ते वैसे भी नरेंद्र मोदी दी 57 मैं एक पुरानी वीडियो देख रहा सीगा जिदे च बीबीसी दी पत्रकार शायद 2003-04 दी इंटरव्यू आ मैं भी वो देखी हो। देखी है ना हाँ जी मैं तुसीं, देखी जी, देखो काफी हाँ जी हाँ बोल्ड जी किदां इंटरव्यू सी, टुट के पै रहा टुट नरेंद्र टुट के मोदी बिल्कुल नूं कि बिल्कुल। भाई भाई तुहानूं साडे इंटरनल मामलियां दे विच दखल देण दा हक किहने दित्ता है। तां बीबीसी नाल तां वैसे भी आपां देखिए तां पुराना इट खड़का चलदा रहा है। तां खैर ओ बीबीसी ने जिहड़ी दस्तावेजी बनाई है ओहदे च इही है गुजरात दंगियां नूं लैके, पर उन्हां ने आधार बनाया जैक स्ट्रॉब जिहड़ा साबका फॉरन सैक्रेटरी सीगा उन्हां दा, ओहदे बयानां नूं कि किस तरह सी उस टाइम एक रिपोर्ट तैयार कीती जां जानकारी हासिल कीती। वो तां वैसे शब्द जिहड़ा है इनक्वायरी दा शायद इस्तेमाल करदे सीगे। तो खैर इत्ते बाद फिर इत्थे इंडिया दे विच तुहानूं ब्लॉक कर दित्ता गया जी बिल्कुल। जिहड़ा क्योंकि आईटी एक्ट इत्थे हैगा ना उरे साडे जिहदे विच देश दी सॉवरनटी जां इंटीग्रिटी ते कोई उठता है सवाल, ते इह उहनूं ला के उत्थे लागू करके उह चीज़ नूं ब्लॉक कर दिंदे ने। पर हुण इस तों इलावा इह वी सुणन नूं आया है कि यूके दे विच हालांकि संगठन कौम ने, क्योंकि आपां नूं पता कि उत्थे भी हिंदू भाईचारा बहुत रहिंदा है, उत्थे आपां देखिया कि हिंदुआं ते मुसलमानां दे दरम्यान वायलेंस भी होई सीगी जदों एशिया कप खेडिया जा रहा सीगा बर्मिंगम जी वाले शहर च शायद उस साइड दे विच। तो गल इह है कि हुण उत्थे पटीशन जिहड़ी है वो बीबीसी दे मतलब कि इस दस्तावेजी जां डॉक्यूमेंट नूं लैके काफी जी ज्यादा हुण उत्थे मशहूर हो रही है जिहदे विच साइन कीते जा रहे ने कि इहदी जांच पड़ताल कीती जानी चाहीदी है। जी बीबीसी दी जांच पड़ताल करके लभतां जिहड़ियां उहदियां जनतक कीतियां जाणियां चाहीदियां कि बीबीसी ने आखर अजिहा क्यों कीता। ये काफी एक तरह नाल कह लो कि हुण वड्डा मामला बनता जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये तो आपां नूं भी पता है कि नरेंद्र मोदी दे समर्थक हुण पूरी दुनिया दे विच ने, जी भारत जी दे समर्थक पूरी दुनिया च हैगे ने, इहदे तां कोई शक नहीं, कोई दो राय बिल्कुल नहीं है। आयत पर ये बीबीसी वाली जिहड़ी दस्तावेजी है टकराव दा एक सबब बन गई है। हुण जिहड़ी ब्रिटिश गवर्नमेंट आ उह वी तां इहदे नाल स्टैंड नहीं कर रही, हालांकि वो उहनां दा अपना ही है बीबीसी जिहड़ा ब्रिटिश ब्रॉडकास्टर जी कंपनी तो जी हैगी वो। तो गल ये है कि भाई वो भी नाल साथ नहीं दे रहे, हुण उल्टा एक पटीशन इस गल तो है कि भाई इहदे ते जांच पड़ताल होनी चाहीदी है। ते इंडिया वाले ने तो ब्लॉक ही कर दी, इन्होंने बिल्कुल तो ब्लॉक सियापा कर ही दिया। जी नबेड़ जी दिता। जी ब्लॉक तो टेक खैर दिया यही है जी चीजां, बहस हुंदी है, पर गल ये है कि एक चीज जो मर्जी कई जना ही ते कहांगे कि जदों भी इस तरह हुंदा चाहे वो 84 आ चाहे गुजरात आ, कि भाई जिसने भी खुल्ला दित्तियां जी जिसने भी सरकारी मशीनरी नूं खुल के इन्हां जी चीजां नूं रोकण वास्ते कोई अगे आके एक्शन ही नहीं लए, जिहड़े उत्ते उस मशीनरी दे संचालक आ कदे उन्हां नूं सदन दे विच खिलार के जवाबदेह ते बनाउणा चाहीदा। वो ते इस देश दे विच पिरत चलनी चाहीदी है ना कि तुसीं प्रशासक हो, तुसीं राक्षस नहीं हो कि तुहाडा नागरिक मरदा रहे। डजंट मैटर वो किस मजहब दा है, हिंदू मरे दा भी उन्ना दर्द है, मुसलमान मरे दा भी उन्ना दर्द है। गल है कि इथे ये जवाबदेही जड़ी है ना ओदी पिरत सरजन दी भी जरूरत है। जी कॉलर अगले मिनट देखते हैं की कहना चाहते हैं, सवाल वगैरह का। सत श्री अकाल कॉलर जी, तुसी एरते हो। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। हां जी की सवाल है ਤੁਹਾਡਾ? ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਸਿੰਧੀ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੋਂ ਸਰੂ ਵਾਪਸ ਲੈਣੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੋ ਪੁਆਇੰਟ ਉੱਠਦੇ ਆ ਬੜੇ ਵੱਡੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿੰਧੀ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਦੂਜਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਸਰੂ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਤਾਕਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਦਖਲਅੰਦਾਜ਼ੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਸਰੂਪਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਰਨ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਆ। ਪਰ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਜਾਂ ਜਿਸ ਦਾ ਕਾਲ ਤਖ਼ਤ, ਇਹ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਉਹ ਸਿੱਖੀ ਵਿਰਾਸਤ ਦਾ ਹਿੱਸਾ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਆ।
नहीं असी सवाल असी यही चुके है कि उत्थे बड़े पुरातन मतलब के है ने ग्रंथ देखना चाहिए इन्हों कि जा कि रहे ने इंदौर वाले कितने ने किन्ने सामभे रिकॉर्ड से किन्ने लाए आ कि एस जी पी सी सपुरदगारी मिल गई है वह सपुरदगारी इन्हों लैनी चाहिए है तो वह रिकॉर्ड च लियाने चाहिए ने जिन्हें भी ने बिल्कुल तुहाडी गल सही है कि जिवें आपां कह लईए कि कल नूं मन लो कोई किसी कसौटी से जाके परख होनी है तो इन्हां पुरातन लिखता तो भी होनी है जिन्हां पुरातन लिखता तुहाडे कोल होणगियां तुहाडे ओह हवाले इतिहास दे जिहड़े मजबूत रहिंदे ने जां गुरबाणी दे पक्ष तो भी है किसी भी पक्ष तो मैं कह रहा कि बिल्कुल तुहाडी गल वाजिब है ते इत्थे अगे भी होया अगे कंट्रोवर्सी होई है कि जिहड़ी ओह आपां सिख रैफरेंस लाइब्रेरी दा देखदे हां उहदा भी तां किड्डा वड्डा विवाद खड़ा होया वह कहें कि लियाओ बई दो लिस्ट असि तो इन्हों सारा समान दे चुके हैं वह मामला हाई कोर्ट च है वह भी बहुत पुराने खरड़े तो कुछ मतलब कि पुराना जोड़ा धार्मिक इतिहास साहित्य जोड़ा है वह कहें कि बाहर पछम के जाके बाजारा च भी चले गया वो तो यह चीजा बिल्कुल तुहाडा कंसर्न जोड़ा वाजिब है कि इस पास ध्यान देने की जरूरत हैगी है हाँ जी दो साल पहले ना एक वीडियो आई थी एक टीवी चैनल से ही अमेरिका तो जो पुराने सरूप जाके उत्तराखंड के कि जाके ना वो उन्होंने जी स्याही है ना पुरानी खुरच खुरच के स्याही ला रहे थे ये भी गल आई थी जी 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 मैं ये तो सिख जथेबंदियों अकाल तख्त साहब के जथेदार एस जी पी सी वाले देखना चाहिए बिल्कुल तुहाडी गल सही है कि जिन्हें भी पुरातन स्रोत ने साडे उन्होंने संभालण की जरूरत है और दूजी गल है कि वाकया जे कोई अपने धर्म की मानता भी जी आप हम देखते हैं ना जो जी कि फैमलिया ने सिद्धू की फैमिली एक मिसाल है फैमिली के दोने धर्म ही चलते है ना जी सिद्धू सिखिज्म भी फॉलो करता है नाल हिंदुइज्म भी फॉलो करता है क्योंकि मां हिंदू सी तो गल यह है कि सानू इस मामले च यह किसी ना किसी पक्ष तो वेखना विचारना होगा इस तरह बहुत सारिया शादिया ने जिद सिख लड़की हिंदुओं के घर या हिंदू लड़की सिख के घर आ जाती है तो कि कल इन्ह मानतावान से भी सवाल उठन गए कि एक धर्म के हो जाओ भाई कि एक घर के दो धर्मां की मानता नहीं हो सकती ठीक है मर्यादा मर्यादा के नाल कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता पर थोड़ा थोड़ा किसी पक्ष तो सोचा विचारिया तो जा सकता है ना बिल्कुल नेक्स्ट कॉल थैंक यू कॉलर जी तुसी सुनिया तुसी इन्हां दा जवाब नेक्स्ट कॉल ते चलदे आ थैंक यू लागे नेक्स्ट कॉल आउंदी है सत श्री अकाल कॉलर तुसी मिंटू जी तुहाडा बहुत बहुत तहे दिल तो शुक्र होर रह गया साडा लास्ट क्वेश्चन ते नहीं नहीं जी बस ठीक है कंप्लीट है ओके जी थैंक यू सो वेरी मच मिंटू जी कल दोबारा इसी अंदाज़ विच मुलाकात करांगे तब तक तुहाडा साडा रब राखा जी सत श्री अकाल सुन रहे हो चावला न्यूज़ नेटवर्क टोरंटो CNN टोरंटो